हेलो फ्रेंड्स, आरोग्यम हेल्थ केयर सेंटर में आपका फिर से स्वागत है। मैं नीरज शर्मा, इंटरनेशनल योगा ट्रेनर एंड सुजोग थेरेपिस्ट। आज हम बात करेंगे स्नीजिंग यानी छींक की। छींक आना वैसे बहुत ही कॉमन बात है और छींक वैसे हमारी हेल्थ के लिए अच्छी भी है क्योंकि हमारे सारे जर्म्स को वो शरीर से बाहर निकाल कर हमारे हेल्थ को इम्प्रूव करता है। लेकिन अगर किसी को रेगुलर बेसिस पर 50 से 60 छींकें रेगुलर आ रही है तो वो एक एलर्जी का कारण भी हो सकता है। छींक आने की अगर बात करें तो मौसम के चेंजेस के कारण हो सकता है या फिर किसी को इन्फेक्शन या फिर किसी चीज़ से एलर्जी के कारण छींक होना आ सकता है। लेकिन अगर किसी को बहुत ही ज़्यादा छींक आ रही है तो इसके सुजोग के अंदर बहुत ही सिंपल से ट्रीटमेंट है। आइए अब बात करते हैं ट्रीटमेंट की। ये ट्रीटमेंट हम अपने दोनों हाथों में करेंगे। अब अपने राइट हैंड की रिंग फिंगर के मिडिल जॉइंट में इसे ट्रीट करेंगे। इसके लिए हमें एक सिंपल सी मेथी पट्टी का उपयोग करना है। मेथी पट्टी आप सभी को बनाना आ ही गया है। इसे हम मिडिल फिंगर के सेकंड जॉइंट पर अप्लाई करेंगे कुछ इस तरीके से। इसके साथ ही हमें इसे दूसरे हैंड पर भी सेम इसी लोकेशन पर रिंग फिंगर के सेकंड जॉइंट और मेथी पट्टी को दूसरे हाथ में भी अप्लाई कर देना है कुछ इस तरीके से। थोड़ा डीप प्रेशर देते हुए इस पट्टी को हमें अप्लाई करना है, लेकिन इतना भी प्रेशर नहीं देना है कि हमारा ब्लड सर्कुलेशन रुक जाए। इस पट्टी को अप्लाई करने के बाद में हम बात करते हैं दूसरे ट्रीटमेंट की। अगर किसी को रेगुलर नोज़ में पानी आ रहा है या फिर कोई प्रॉब्लम है जिसके कारण वो रेगुलर छींके ले रहा है तो या फिर नॉर्मल कोल्ड या कफ की प्रॉब्लम है तो भी ये ट्रीटमेंट बहुत असरदायक है। जैसे हम पहले बात कर चुके हैं कि हमारे पूरे हाथ में सुजोग के पूरी बॉडी के ऑर्गन्स लोकेटेड है, उसी तरीके से हमारे इस थंब एरिया में हम ये जो एरिया है ये हमारे फेस को रिप्रेजेंट करता है। इसमें अंगूठे के ऊपर जो बहुत ही ज़्यादा उभार दिखाई देगा, अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो ये एक नोज़ का एरिया है हमारा। इसे हम एक रेड कलर लेंगे। रेड कलर लेकर उसके ऊपर एक त्रिकोण कुछ इस तरीके से ड्रॉ करेंगे। अगर किसी को नाक से रेगुलर पानी बह रहा है तो वो इसे अप्लाई करे, उसका पानी आने में बहुत ही आराम मिलेगा कुछ इस तरीके से। इसे हम दोनों हाथ में अप्लाई कर सकते हैं। नोज़ एरिया पहले आप देख लीजिए, समझ लीजिए। इसे इस तरीके से उसके ऊपर कलर करना है त्रिकोण शेप में। इसके अलावा अगर रात का टाइम है और रात के टाइम में बहुत ही ज़्यादा आपको पानी आ रहा है नाक में से या कोल्ड की प्रॉब्लम है तो इसके ऊपर एक क्लॉव यानी एक लौंग भी अप्लाई कर सकते हैं। लौंग की पट्टी हमें इस तरीके से बनानी है। इसका जो फ्लोरल पार्ट है, लौंग के आगे जो एक फ्लावर जैसा पार्ट होता है, उसको हमें इस नोज़ के एरिया पर नीचे की तरफ रखना है कुछ इस तरीके से। देखिए मैंने एक छोटी सी पट्टी बनाई है लौंग की, उसे मैं नीचे की तरफ फ्लावर पार्ट को रखते हुए इस तरीके से उस त्रिकोण पार्ट पर अप्लाई कर रही हूँ। इससे आपके नाक से जो रेगुलर पानी आ रहा है या फिर कोई एलर्जी के कारण नाक से रेगुलर पानी गिर रहा है तो उसमें बहुत ही आराम पड़ेगा। आप इसे अप्लाई कीजिए और इसे रेगुलर बेसिस पे जब तक आपको प्रॉब्लम है तब तक आप इसे अप्लाई कीजिए। इसे आप रात में लगाकर भी सो सकते हैं। इसी तरीके से आप इसे दोनों थंब पर भी अप्लाई कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। हमारे सुजोग से रिलेटेड या फिर कोई भी कमेंट या क्यूरी हो प्लीज़ आप मुझसे पूछ सकते हैं और मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।